हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय अनदर मिनी व्लॉग। तो आई होप आप सब ठीक होंगे गाइस। मैं भी ठीक हूँ। तो इस टाइम ना मैं पलमा में हूँ, मतलब जहाँ मैं जॉब करती हूँ। ओके, तो गाइस ना मैं आई थी मतलब यहाँ थोड़ा ऊपर वाली साइड। मतलब मुझे इधर का व्यू मतलब बहुत ही ज़्यादा मस्त है। और आप लोगों को पता होगा प्लांट्स तो मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है। वो फुल ऑफ ग्रीनरी ये एरिया है ना। OMG लुक हेयर, देखो ना इधर नेचुरली बहुत चीज़ें लगी हैं। नेचुरली है ना ऑरेंज के पेड़। मैंने ना उस दिन देखा था वहाँ पर ऑरेंज भी लगे थे। आज पता नहीं लगे होंगे नहीं लगे होंगे। तो गाइस ये एरिया मुझे इतना मस्त लग रहा है ना, इतना मस्त लग रहा कि दिल कर रहा है बस यही सो जाऊँ। लोगों की सब्ज़ी में घुस रही। सब्ज़ी नहीं होती, ये क्या होता है ये आप ही बता देना क्या होता है ये। तो गाइस ये देखो यहाँ पर ऑरेंज लगे हुए हैं। देखो ऑरेंज, देखे देखो कितने अच्छा है ना, नेचुरल चीज़ें देखना। एंड ये कुआं है। एंड ये कुमार सामने स्कूल है। तो गाइस बाय बाय, टेक केयर। आज के व्लॉग में बस इतना ही। मिलते हैं कल फिर एक नए व्लॉग में।